हाय गाइस, जैसे कि बारिश आप देख रहे हैं इतनी जोर से चालू हो गई है, फिलहाल चालू हुई। और ये पानी आप देखो इस तरह नज़ारे ये पानी का, और ये पूरे पानी भर गया और बच्चे लोग इसका एंजॉय कर रहे हैं। और ये देखिए बच्चे लोग जो एंजॉय कर रहे हैं, और ये जो गाड़ियाँ हैं ये बच्चे लोग एंजॉय कर रहे हैं। और ये देखो बच्चे जो तैर रहे हैं नदी जैसा। और ये जो बाइक गाड़ियाँ आ रही है, ये आज का बरसात का नज़ारा है।